कर रहे हैं इसकी unboxing and review. This thing, the Crane 2 from Zhiyun, this can change the vlogging game. All the vloggers, what they're doing right now is, including me, we try to get some handheld shots like this, where we have the camera on this tripod, and we have some shots just make we keep the camera on the tripod and the tripod is stable, so you get a stable frame like this. The corners are stable, and in this the camera moves and we move. जब हम मूविंग शॉट्स लेते हैं जिसमें हम कैमरा के साथ मूव कर रहे होते हैं, जैसे कि ये जिसमें कि हम चल रहे होते हैं, मूवमेंट्स आते हैं, कैमरा स्टेबलाइज नहीं होता, स्पेशली जब हम भाग रहे होते हैं तो आपको देखने में दिक्कत होती है. इट इज़ वेरी डिस्टर्बिंग फॉर द ब्रेन. आपको कभी कभी समझने में दिक्कत हो जाती है. इट इज़ अ प्रॉब्लम टू कनेक्ट विद द व्लॉगर और द फिल्म मेकर, बट इट इज़ द मोस्ट एफिशिएंट वे टू मूव फास्ट. जहाँ पे हमें टाइम मिलता है वी कीप द कैमरा, वी टेक द शॉट. व्लॉगिंग एज अ सिंगल पर्सन, तो आपको कैमरा रखना है, फिर आपने शूट करना है, फिर आपने वापस आना है, कैमरा उठाना है. Increases your time a lot. This thing I believe should be the game changer in the world of vlogging. So this is it. Unboxing complete. People act like they know me. 7:30 आ जाओ. अभी 1 घंटा तो लगेगा पार्क में. ये पीटी उषा दौड़ेंगे आज. क्या बता मोटे, तो जुराबे किसकी हैं? ये नहीं, जुराबे किसकी पहनी है तूने? ये घर की जुराबे है ये. घर की. और मोटे इतनी तेज क्यों भाग रहा है? अगर पार्क जा रहे हो फिर नॉर्मल ऐसे टहलना ही है तो फिर क्या फायदा. थोड़ा अबे इतनी तेज भागेगा तो अपनी एयरलाइन का नुकसान हो जाएगा यार, क्योंकि जहाज से तेज तो तू ही भाग रहा है अपना. ऐसा मत कर यार. आज हमारे मोटे जी टहलने निकले हैं, लिपस्टिक लगा के लाल चटकीली वाली. इन्होंने कहा कि मैं कैमरा लेके आऊंगा, ढंग से बन के आई हो. और बच्चे लोग क्रिकेट खेल रहे हैं भाई. आज लपेटूंगा इन लोगों को. देखियो रुक जा. क्या वो बॉल खो गई? क्या बॉल है? टीम नहीं बटी. अरे यार टीम बटी मैं भी खेलता हूँ. बच्चों की टीम नहीं बटी आज मैंने सुबह सुबह अखबार खोला. आजकल के अखबार खोलते इतने जो डिप्रेसिंग न्यूज़ होती हैं यार. कोई धर्म के नाम पे लड़ रहा है, कोई जात के नाम पे लड़ रहा है, कोई पैसे पे लड़ रहा है, कोई पावर पे लड़ रहा है. सिर्फ एक ही सच्चा इंसान है, ये लड़की. ये मुझसे निस्वार्थ भाव से लड़ती है. ना पैसा, पॉलिटिक्स, ना धर्म, जात, बस लड़ना है बस. वाह वाह. People act like they know me. So in the park we'll do couple of चक्कर लगाए. कि मेरी 2 दिन से तबीयत थोड़ी ख़राब हो रही थी. मेरी आवाज़ आज थोड़ी बोलना लायक हुआ. मेरे को आवाज़ ख़राब हो गई थी मेरी. थैंक्स टू रितु किसने मुझे गरारे कराए. रितु आपको बताएंगे गरारे कैसे करते हैं? इन्हें गरारे कैसे करते हैं बताओ. ऐसे अब मैं नकली नहीं कर सकती, लेकिन इन्हें वही गरारे भी नहीं करने आते. इनको 1 गिलास भर के दो, उसमें से फिर इतने से पानी का गरारे करते हैं और बाकी छोड़ देते हैं. और इन्हें करने भी नहीं आते. तो बताना कैसे करते हैं फिर. नमस्ते आंटी. नमस्ते. गरारे ऐसे करने चाहिए कि पूरा नीचे यहाँ पे गले में लगे. हाँ. ये बस ऊपर से करके 2 सेकंड में. क्यों गरारे पता कैसे करते हैं? गले पे लो नीचे तक. लेकिन मैं बताना चाहता हूँ कि ये प्रॉब्लम मुझे हुई कैसे. मुझे प्रॉब्लम कैसे हुई, मुझे बीच में सांस आना बंद हो गई. सांस कैसे आना बंद हो गई कि हम लोग बैठते हैं एक ही रूम में. अब एक रूम में बैठते तो रूम बंद होता है, रूम में हवा होती है लिमिटेड. अब ये बैठती मेरे बगल में, इसकी नाक टेढ़ी है. कभी आपने ध्यान से देखी हो तो इसकी नाक टुवर्ड्स लेफ्ट आती है. लेफ्ट तो इसकी नाक ऐसे है, थोड़ी टेढ़ी है. मैं बैठता हूँ लेफ्ट में तो लेफ्ट साइड की हवा खींच जाती है. तो मेरे साइड की हवा खींच जाती है और मैं तड़पता रहता हूँ. तो मुझे सांस की बीमारी हो गई. इसलिए जब भी आप शादी करें लड़की देख के शादी करें लाइक दिस. People act like they know me, but you don't really know me. नमस्ते आंटी. मेरे को ये वाली आंटी बड़ी क्यूट लगती है. बहुत प्यारी है. एक बात बता, जय पीपल देवता की जय. तुम्हें टहलने आती है, किटी पार्टी करने आती है? सबसे तेरी पहचान हो गई है. हाय हेलो नमस्ते. वो बस आप नमस्ते करोगे बड़ों को तो फिर वो धीरे धीरे आपको जानने लग जाते हैं. ये तो है. नमस्ते आंटी. आप वॉक कर रहे होते हो, थोड़े मान लो अगर आप टेंशन में या कुछ सोच रहे हो, आप लव स्टोरी नहीं देखा आपने, तो सामने से आके वो नमस्ते कर देती है आंटी. मतलब कितना अच्छा लगता है यार. ये तो है. अच्छा नमस्ते से याद आया, ये एक इसकी बहुत अच्छी बात है. जब से हमारी शादी हुई है हर दिन मेरे को बेचारी पैरी पना करती है. ऐसे पत्नियाँ कहती है. लेकिन पता है क्या इसका आजकल हो गया है? ऐंठ देखो इसकी ऐंठ. नो गौर करिएगा जो बोलने वाला हूँ. जैसे 2 दिन तक नहीं किया, 1 दिन नहीं किया, शाम को आएगी. तुमने आज पैरी पोना नहीं करवाया ना. मैं कहूँगा मेरे पैर का पाकिस्तान पड़े, यहीं पड़े, कर ले पैरी पोना. जैसे मोबिलिटी कम हो जाती है ना उस केस में, तो ये बेचारे पैर अपने मेरे हाथों तक लेके जाते हैं, कर ले पैरी पोना. Like they know me, but you don't really know me. अनेक गिलहरियाँ. वैसे बात यह है कि आज 3 लोग वॉक पे आए हैं. मैं तू और शरीफ. तो काम कर, तू अभी कर ले वॉकिंग. तू कर वॉकिंग, मैं करता हूँ व्लॉगिंग. ना मारता हूँ. हाय हाय. But you don't really know me. I've been
Living out here on my own. सो गाइस दिस इज हाउ इट लुक्स। अगर मैं चलते चलते आपसे बात कर रहा हूँ, थोड़ा सा शेक आ रहा है कैमरे में, स्टेबलाइजेशन भी नहीं है, थोड़ा हिल रहा है, यहाँ पर ग्राउंड थोड़ा ऊबड़ खाबड़ है, बट कैमरे का इंटरनल स्टेबलाइजेशन ऑन है। सो दिस इज हाउ इट लुक्स बेसिकली, एंड दिस इज नॉट वेरी हेवी टू होल्ड। सो द नेक्स्ट इमेज यूल सी विल बी फ्रॉम माई गिम्बल। सो गाइस दिस इज माई गिम्बल, ज़ियून गिम्बल। थोड़ा रफ भी मूव करूँ, थोड़ा भागू भी, दिस इज स्मूथ, बट इसका ओनली डिसएडवांटेज क्या है कि थोड़ा सा हैवी है ये, एंड शोल्डर पे लोड काफ़ी आता है। आई थिंक दिस सेटअप इज़ अराउंड 4 किलोज, 3.5 to 4 किलोज, और वो जो सेटअप था दैट इज़ अराउंड 1.5 किलो। सो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है इस चीज़ का। इसको उठा के कंटिन्यूसली व्लॉगिंग अगर आपको करनी है तो आपको एक काम करना पड़ेगा, जो मेरा दूसरा चैनल है फिट मसल टीवी, वो आपको देखना पड़ेगा। प्लस इसमें मैंने माइक नहीं लगाया बिकॉज माइक लगा के और हैवी हो जाएगा। तो आप देखेंगे कि यार इसका जो व्लॉग करते हुए जो सीन आता है, ओवरऑल पिक्चर्स, इसकी एजेस बहुत स्टेबल है बिकॉज इस कैमरा इज़ वेरी स्टेबल। और इसको अगर मैं हिलाऊंगा अभी ऊपर नीचे, so you can see how stable this is, and I can also even run with this। अगर मैं आपको इससे भाग के दिखाऊं, see right now I'm running and still मेरी जो इमेज है वो बहुत स्टेबल है, जो कि बाकी सेटअप में नहीं रह सकती। गिम्बल कैन बी अ पार्ट ऑफ व्लॉगिंग सेटअप। अभी तक गिम्बल को जो है व्लॉग करने के लिए कोई यूज़ नहीं करता, बट इट कैन बी वेरी डिफिकल्ट टू होल्ड द वेट फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड इट कैन बी डिफिकल्ट इफ यू वांट टू चेंज द लेंस। अब जब गिम्बल लगा ही लिया है, लेट्स शूट सम सिनेमैटिक फुटेज फॉर यू।